हेलो दोस्तों, अगर आप भी अपने टीवी में पीसी से टीवी में कोई मूवी देखना चाहते हो और आपकी HDMI केबल लगी हुई है तो आपको पहले कंट्रोल पैनल में जाना पड़ा। कंट्रोल पैनल में हार्डवेयर एंड साउंड पे जाइए। हार्डवेयर एंड साउंड पे जाने के बाद आप साउंड पे जाओगे। साउंड पे जो ये तीनों सेटअप है, इन तीनों सेटअप पे आप एक एक करके इनको अलाउ कर दीजिए। अलाउ करने के बाद आपकी सेटिंग ऑन हो जाएगी और जैसे सेटिंग ऑन होगी आपकी कोई भी मूवी चलने लगेगी, क्योंकि HDMI का काम ही होता है साउंड देना टीवी से, मतलब किसी भी पीसी को साउंड देने का कार्य होता है। और अब हम चेक कर लेंगे, हमारी मूवी चलने लगेगी। मैं एक बार अपने ड्राइव में जाता हूँ। ड्राइव में जाने के बाद मूवी पे आता हूँ। मूवी की अब मैंने वॉर 2 लगा दी है यहाँ पे, ये देखिए वो 2। और ये देखिए यहाँ से मेरी साउंड भी बंद थी। मैं चेक कर लेता हूँ।